दोस्तों ये है आपकी वीट की क्रॉप और इसमें हम आपको दिखाने जा रहे हैं एक खतरनाक वीड यानी कि खरपतवार जो कि गेहूं की पैदावार को कम कर देता है, जिसका नाम है लेज़र कैनरी ग्रास या फिर फेलेरिस माइनर या फिर गिल्ली डंडा बोलते हैं, जो कि गेहूं की 30 से 40% तक पैदावार को कम कर देता है। शुरुआत पे जब गेहूं और ये साथ साथ लगा होता है तो इसे पहचानना बहुत ही मुश्किल होता है, क्योंकि ये देखने में गेहूं की तरह ही लगता है और इसके स्पाइक को मैंने दिखाया हुआ है इसमें।